जी, तो आज मैं आपसे शेयर करता हूँ कि मैंने अपने पेट्स को कैसे टेम किया कि वो मेरे पास बड़ी आसानी से आके दाना खुद से खाना स्टार्ट कर देते हैं। इवन कि मोस्टली जो बर्ड्स होते हैं वो आपके हाथ में नहीं आती हैं। तो मैंने क्या किया, और ये सिर्फ कॉलोनी में ही बेस्ट ऑप्शन है। केज बाय केज बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो कॉलोनी के अंदर जैसे ही आपने अपने बर्ड्स को दाना डालना है, डेली ही आप डालते हैं। पोट्स में तो आपने ऐड करना ही करना है। सिंपल, जिस चीज़ में आप बाहर अपने थोड़े से दाना लेके आएँ, उसको अपने हाथ में रखें। आप 1 दिन करेंगे, 2 दिन करेंगे, 3 दिन, 4 दिन आपके पास बर्ड्स नहीं आएँगे, लेकिन एक वक्त आएगा कि ये बर्ड्स आपके पास आना स्टार्ट हो जाएँगे। तो आप उनको कुछ देर अपने हाथ में 1-2 मिनट अपने हाथ में दाना खिलाएँ, जिस तरीके से भी वो खाते हैं। उसके बाद आप उसको, उनकी दाना जो है उसकी पोट्स में डाल दें। तो ऐसे करने से आपके पास तकरीबन 2 से 3 महीने के अंदर अंदर आपके जो पेट्स हैं वो आपके साथ काफ़ी अटैचमेंट उनकी हो जाएगी, और आप इसको काफ़ी इंजॉय भी करेंगे। तो ये एक बेहतरीन सा अमल है जो हैंड फीड पे अब नहीं टेम कर सकते हैं हैंड फीड करवा के। तो ये बड़ी बेस्ट ऑप्शन है। जो वाइल्ड भी बर्ड होता है वो भी आपके साथ टेम हो जाता है। सिंपल, आप डेली बेस का जो दाना है वो फर्स्ट अपने हैंड में ही रखें, हाथ में रखें, वो आपके पास आके खाएंगे, और उसके बाद आपकी जो पोर्ट्स हैं उसके अंदर आप ऐड करते हैं। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आएगी। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लास्ट